नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे YouTube चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। आज हम आपको आने वाले अगले 5 दिनों में भारत के दक्षिणी इलाके यानी केरल राज्य के सभी जिलों के मौसम की जानकारी बताएंगे तथा केरल राज्य में होने वाली भारी बारिश तथा तूफानी हवाएं चलने वाली है। उसके पहले खेती के संबंधी समाचार और सभी फसलों के मार्केट रिपोर्ट और मौसम की डेली अपडेट देखने के लिए आज ही YouTube चैनल पर जाकर जय शक्ति राजा इस यूट्यूब चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें। चले जानते हैं केरल राज्य के सभी जिलों की मौसम की जानकारी विस्तार से। किन किन जिलों में कहाँ बारिश ज़्यादा होने वाली है और कहाँ मौसम शुष्क रहने वाला है और कहाँ हल्की बारिश होने वाली है, इस वीडियो में आज हम विस्तार से जानते हैं। मौसम पूर्व अनुमान है। बंगाल की खाड़ी, अरब सागर और हिंद महासागर, इन 3 सागरों में नमीयुक्त हवा बन गई है और इन तीनों सागरों में हलचल मच रही है तूफानी हवाओं की। इसके कारण भारत के दक्षिणी इलाके यानी भारत के केरल राज्य के किनार पट्टी के कुछ अंतर में एक निम्न दबाव का क्षेत्र भी बन गया है। इसके कारण महाराष्ट्र के दक्षिणी भाग यानी केरल राज्य में बारिश का कहर होने वाला है। आने वाले 5 दिनों में 9 अप्रैल से लेकर 13 अप्रैल तक यहाँ तूफान बारिश होने वाली है। चले देखते हैं केरल के किन किन जिलों में भारी बारिश तथा आंधी तूफान आने वाली है और ओलावृष्टि भी गिरने की संभावना दिख रही है। इस वीडियो में आज हम विस्तार से जानते हैं। शुरुआत करते हैं कासारगढ़ जिले से। कासारगढ़ जिले के कुछ स्थानों पर हल्की से मध्यम वर्षा होने वाली है और कुछ स्थानों पर मध्यम से भारी वर्षा होने वाली है तथा बादलों के गरज के साथ यहाँ तेज बौछारें भी गिरने की संभावना दिख रही है। आने वाले 5 दिनों में 9 अप्रैल से लेकर 13 अप्रैल तक यहाँ भारी बारिश होने वाली है। सुलैया में दिखते हैं, सुलैया में मध्यम से भारी वर्षा और कुछ स्थानों पर बादलों के गरजने के साथ तूफानी हवाएं भी चलने की संभावना दिख रही है। आने वाले 5 दिनों में यहाँ देखते हैं काहनगढ़, तैनी, यहाँ पायनूर तथा नंदुविल में देखते हैं यहाँ भी मध्यम से भारी वर्षा तथा तूफानी तेज हवाएं चलने की भी संभावना दिख रही है। आने वाले 5 दिनों में यहाँ दिख रही है तथा यहाँ देखते हैं माड़ीकेरी, कुशलनगर, यहाँ देखते हैं शनिवार साटे, इन सभी जगहों पर देखा तो इन सभी जगहों पर हल्की से मध्यम वर्षा होने वाले है और हल्की से मध्यम वर्षा के साथ यहाँ तेज बौछारें भी गिरने की संभावना दिख रही है तथा कुछ स्थानों पर ओलावृष्टि भी होने वाली है। यहाँ हसनूर में देखते हैं, हसनूर में कुछ स्थानों पर हल्की से मध्यम वर्षा होने वाली है तथा कुछ स्थानों पर बौछारें भी गिरने की संभावना दिख रही है बादलों की गरज के साथ। यहाँ विराजपेट में देखते हैं, विराजपेट में भी कुछ स्थानों पर हल्की से मध्यम वर्षा होने वाली है और कुछ स्थानों पर मध्यम से भारी वर्षा तथा आंधी तूफान आने की भी संभावना दिख रही है, कुछ स्थानों पर दिख रही है। यहाँ नांदोविल में देखते हैं, नांदोविल तथा पायनूर में देखते हैं यहाँ मध्यम से भारी वर्षा तथा तूफानी तेज हवाएं भी चलने वाली आने वाले 5 दिनों में दिख रही है। तथा यहाँ देखते हैं कन्नौर जिले में देखते हैं, कन्नौर जिले में भी मध्यम से भारी वर्षा दिख रही है तथा कुछ स्थानों पर बादलों की गरज के साथ तेज ओलावृष्टि और बौछारें भी गिरने की संभावना दिख रही है। तथा यहाँ देखते हैं तालीपंबा, इटिकुलम, यहाँ देखते हैं यह भी मध्यम से भारी वर्षा तथा कुछ स्थानों पर तूफानी तेज हवाएं भी चलने वाली है। यहाँ देखते हैं सासीपारा, वेलाड तथा पायूनूर में इन स्थानों पर मध्यम से भारी वर्षा होने वाली है तथा कुछ स्थानों पर बादलों की गरज के साथ यहाँ तेज हवाएं भी चलने वाली है। यहाँ देखते हैं आनापाटनी तथा यहाँ देखते हैं बिरोनमी, यहाँ भी हल्की से मध्यम वर्षा होने वाली है। तथा यहाँ देखते हैं टिट्टीमाटी में देखते हैं, टिट्टामाटी में भी हल्की से मध्यम वर्षा होने वाली है। तथा यहाँ देखते हैं कुटा, देखते हैं कुटा में हल्की से मध्यम वर्षा होने वाली है और तेज हवाएं भी चलने वाली है आने वाले 5 दिनों में। यहाँ देखते हैं पनावली में हल्की से मध्यम वर्षा होने वाली है और कुछ स्थानों पर बादलों की गरज के साथ ओलावृष्टि भी गिरने की संभावना दिख रही है। यहाँ देखते हैं मंथावड़ी में देखते हैं, मंथावड़ी उलूपाली में यहाँ भी मध्यम से भारी वर्षा तथा कुछ स्थानों पर ओलावृष्टि भी गिरने की संभावना दिख रही है। यहाँ देखते हैं कायाकुलम तथा नंदपुरम तथा वडकारा,
चकटीपारा में देखते हैं यह भी मध्यम से भारी वर्षा होने वाली है तथा बादलों की गरज के साथ यहाँ तेज बौछारें और ओलावृष्टि भी गिरने की संभावना दिख रही है और कुछ स्थानों पर बिजली गिरने की भी संभावना दिख रही है। यहाँ देखते हैं कुटुम्बा तथा तालसरी में देखते हैं यह भी मध्यम से भारी वर्षा होने वाली है तथा बादलों के साथ यहाँ तेज बौछारें भी गिरने की संभावना दिख रही है। आंधी तूफान के साथ यहाँ तूफानी हवाएं भी चलने वाली है आने वाले 5 दिनों में। यहाँ देखते हैं चाटिकापारा तथा नंदुरबार यहाँ भी देखते हैं यह भी मध्यम से भारी वर्षा होने वाली है और कुछ स्थानों पर आंधी तूफान तथा तूफानी हवाएं भी चलने को दिख रही है आने वाले 5 दिनों में। अथोई तामासरी यहाँ देखते हैं लाकड़ी में कालीपेट्टा में यहाँ भी हल्की से मध्यम वर्षा होने वाली है और कुछ स्थानों पर बिजली गिरने की भी संभावना दिख रही है। वंदुचल में मध्यम से भारी वर्षा तथा तूफानी हवाएं भी चलने वाली है। या सुल्तान बातरी में देखते हैं सुल्तान बातरी में भी तेज हवाएं और कुछ स्थानों पर मूसलाधार बारिश होने की भी संभावना दिख रही है आने वाले 5 दिनों में। 9 अप्रैल से लेकर 13 अप्रैल तक यह भारी बारिश गिरने की संभावना दिख रही है। या देवरशोला तथा यह देखते हैं नादुगनी यहाँ भी हल्की से मध्यम वर्षा होने वाली है और कुछ स्थानों पर मध्यम से भारी वर्षा गिरने वाली है और कुछ स्थानों पर तूफानी हवाएं भी चलने वाली है। यहाँ देखते हैं पुनाकल नीलांबूर और वडनूर यहाँ भी वर्षा ज़्यादा दिख रही है या वर्षा का जोर बढ़ गया है और यहाँ मध्यम से भारी वर्षा तथा कुछ स्थानों पर बादलों की गरज के साथ ओलावृष्टि और तेज बौछारें भी गिरने की संभावना दिख रही है। तूर मंजेरी या ओमनूर यहाँ देखते हैं कुचगुड़ चिटापड़ी यहाँ चलियम इन सभी शहरों पर देखा पर इन सभी शहरों पर बारिश का जोर ज़्यादा बढ़ गया है या आंधी तूफान तथा तूफानी हवाएं भी चलने वाली है आने वाले 5 दिनों में और कुछ स्थानों पर भारी वर्षा भी गिरने वाली है आने वाले 5 दिनों में। कोझिकोड जिले में देखते हैं कोझिकोड जिले में बारिश का जोर ज़्यादा बढ़ा है या ज़्यादा तूफानी हवाएं चलने वाली है और कुछ स्थानों पर बौछारें तथा ओलावृष्टि भी होने वाली है आने वाले 5 दिनों में। यहाँ देखते हैं मल्लपुरम जिले में देखते हैं मल्लपुरम जिले के कुछ स्थानों पर भारी वर्षा तथा कुछ स्थानों पर बादलों की गरज के साथ बिजली भी गिरने वाली है आने वाले 5 दिनों में। बिजली गिरने की भी संभावना दिख रही है तथा ओलावृष्टि भी की संभावना कुछ स्थानों पर दिख रही है। यहाँ देखते हैं पेरी मथन माना में देखते हैं यह भी मध्यम से भारी वर्षा होने वाली है और तूफानी हवाएं भी चलने वाली है आने वाले 5 दिनों में। यहाँ देखते हैं आटापाड़ी तथा मनक्कड़ में देखते हैं मनक्कड़ में भी मध्यम से भारी वर्षा होने वाली है और कुछ स्थानों पर हल्की से मध्यम तथा तेज हवाएं भी चलने वाली है। यहाँ देखते हैं कोंगड़ ओट्टापल्लम चेरापुलसरी या भी मध्यम से भारी वर्षा तथा कुछ स्थानों पर आंधी भी आने वाली है और कुछ स्थानों पर ओलावृष्टि गिरने की भी संभावना दिख रही है। और यहाँ देखते हैं वलचेरी तुरूर पोन्नाई यहाँ पांडीजर गढ़ी इन सभी शहरों पर देखा इन सभी शहरों में बारिश का जोर बहुत ज़्यादा बढ़ गया है और यहाँ आंधी तूफान और तूफानी हवाएं भी चलने वाली है और आने वाले दिनों में यहाँ हाई अलर्ट भी होने वाला है। आने वाले 5 दिनों में यहाँ ज़्यादा बारिश होने वाली है। यहाँ दिखते हैं कन्याकुलम ओटापालम तथा वाजुनूर इन सभी शहरों पर वर्षा का जोर ज़्यादा बढ़ गया है। इन सभी शहरों पर वर्षा का जोर ज़्यादा बढ़ने के कारण यहाँ बादलों की गरज के साथ तेज बौछारें और ओलावृष्टि भी गिरने की संभावना दिख रही है। यहाँ देखते हैं पाटक्कड़ में देखा तो पाटक्कड़ में कुछ स्थानों पर हल्की से मध्यम वर्षा होने वाली है और कुछ स्थानों पर भारी वर्षा होने वाली है। बिजली गिरने की भी संभावना दिख रही है। या त्रिशूर जिले में देखते हैं त्रिशूर जिले में बारिश का जोर थोड़ा कम है और कुछ स्थानों पर बारिश का जोर बढ़ा है और यहाँ भी भारी वर्षा होने वाली है त्रिशूर जिले के कुछ इलाकों में और कुछ इलाकों में हल्की से मध्यम वर्षा होने वाली है। यहाँ देखते हैं वड़ांचरपल्ली में यहाँ देखते हैं इरिजाकुड़ा में देखते हैं यहाँ भी हल्की से मध्यम वर्षा होने वाली है और कुछ स्थानों पर भारी वर्षा भी गिरने की संभावना दिख रही है। यहाँ पालक्कड़ कोड़ियोनूर एक कोजिमपारा में देखते हैं इन सभी स्थानों पर हल्की से मध्यम वर्षा होने वाली है। कोयम्बतूर में भी मौसम कुछ स्थानों पर शुष्क रहेगा और कुछ स्थानों पर हल्की से मध्यम वर्षा होने वाली है। पोलाची में देखते हैं पोलाची में भी हल्की से मध्यम वर्षा होने वाली है। यहाँ देखते हैं वेटापुदूर में देखते हैं यह भी हल्की से मध्यम वर्षा होने वाली है।
यहाँ कारापारा में देखते हैं, कारापारा में मध्यम से भारी वर्षा होने वाली है और कुछ स्थानों पर तेज हवाएं, तूफानी तेज हवाएं चलने वाली है आने वाले 5 दिनों में। यहाँ देखते हैं पूरी गाँव कुल्सों में देखते हैं, अगामनी में देखते हैं, इन सभी स्थानों पर भारी वर्षा होने वाली है और कुछ स्थानों पर आंधी तूफान तथा तूफानी हवाएं भी चलने वाली है आने वाले 5 दिनों में। यहाँ देखते हैं अलुवा जिले में, अलुवा जिले की कुछ स्थानों पर हल्की से मध्यम वर्षा होने वाली है और कुछ स्थानों पर भारी तथा मूसलाधार बारिश होने की भी संभावना दिख रही है और बादलों की गरज के साथ यहाँ तेज बौछारें भी गिरने की संभावना तथा ओलावृष्टि भी होने वाली है। यहाँ देखते हैं पालिकारा, कोटामंगलम में देखते हैं, यहाँ कोटा पूजा में देखते हैं, इन सभी शहरों में देखा तो इन सभी में शहरों में बारिश का जोर ज़्यादा बढ़ गया है या तूफ़ानी बारिश होने वाली है और तूफ़ानी हवाएं भी चलने वाली है आने वाले 5 दिनों में। यहाँ देखते हैं मोटुकुशा तथा यहाँ देखते हैं मारिका, कुनाम तथा पिरवन और कुटी तथा कोची, इन सभी शहरों में देखा, इन सभी शहरों में बारिश का जोर बहुत ज़्यादा बढ़ गया है और यहाँ आंधी तूफान भी आने वाली है तथा कुछ स्थानों पर बौछारें तथा ओलावृष्टि भी गिरने की संभावना दिख रही है। तेज बारिश होने वाली है उजूर, मुल्तान, यहाँ देखते हैं एराटूपेटा तथा इतुमनूर, इन सभी शहरों पर मध्यम से भारी वर्षा तथा कुछ स्थानों पर बादलों की गरज के साथ भारी वर्षा भी गिरने की संभावना दिख रही है। कोटायाम में कुछ स्थानों पर बारिश का जोर थोड़ा कम हो गया है और कुछ स्थानों पर बारिश का जोर बढ़ गया है और यह भी तेज हवाओं के साथ तूफानी हवाएं भी चलने की संभावना कुछ स्थानों पर है। यहाँ देखते हैं अल्पुजा और तुकनल, यह भी हल्की से मध्यम वर्षा होने वाली है और कुछ स्थानों पर तेज हवाएं भी चलने का नाम दिख रही है, तेज हवाएं भी चलने वाली है। अम्बाला पूजा तथा तिरुवल्लम, यह कुरुकाचल तथा मालविकारा, यहाँ देखते हैं इन सभी शहरों पर हल्की से मध्यम वर्षा होने वाली है और कुछ स्थानों पर तूफानी तेज हवाएं भी चलने वाली है और कुछ स्थानों पर ओलावृष्टि गिरने की भी संभावना दिख रही है। यहाँ देखते हैं कांजीपल्ली, पिरमिड तथा यहाँ देखते हैं माटानूर, कारा, इन सभी शहरों पर हल्की से मध्यम वर्षा होने वाली है और कुछ स्थानों पर मध्यम से भारी वर्षा होने वाली है। कुमिली में भी हल्की से मध्यम वर्षा होने वाली है। पाम्बा, लाहा, रानी तथा यहाँ पठनमठिता, इन सभी स्थानों पर हल्की से मध्यम वर्षा होने वाली है और कुछ स्थानों पर लाहा तथा पाम्बा में मध्यम से भारी वर्षा तथा तूफानी तेज हवाएं भी चलने वाली है तथा कुछ स्थानों पर ओलावृष्टि और तेज बौछारें, बादलों की गरज के साथ तेज बौछारें भी गिरने की संभावना दिख रही है। अडूर, यहाँ देखते हैं कोटाकारा, कुन्नूर तथा अचौली, इन सभी स्थानों पर हल्की से मध्यम वर्षा होने वाली है और कुछ स्थानों पर मध्यम से भारी वर्षा गिरने की भी संभावना दिख रही है। यह कोरोनागपल्ली तथा कोलम, पालुम, अयूर तथा यहाँ देखते हैं इन सभी शहरों पर देखा तो इन सभी शहरों पर हल्की से मध्यम वर्षा होने वाली है। यहाँ देखते हैं कुल्तापूजा तथा अयूर कुआ, इन सभी शहरों पर हल्की से मध्यम वर्षा होने वाली है। तेनकाशी में हल्की से मध्यम वर्षा होने वाली है तथा यहाँ देखते हैं संबकुल में हल्की से मध्यम वर्षा होने वाली है। कुछ स्थानों पर तूफानी तेज हवाएं भी चलने वाले हैं। यहाँ देखते हैं पुनामुड़ी तथा यहाँ देखते हैं तिलमुनूर, अटिंगल तथा वर्कला, पारूर, इन सभी स्थानों पर हल्की से मध्यम वर्षा होने वाली है और कुछ स्थानों पर बादलों की गरज के साथ ओलावृष्टि भी गिरने की संभावना दिख रही है। यहाँ देखते हैं नेटकुम्बंगड़, तिरुवनंतपुरम, इन सभी स्थानों पर देखा, इन सभी स्थानों पर हल्की से मध्यम वर्षा होने वाली है तथा नयन पिंकारा तथा कोलिवूर, यहाँ देखते हैं पुअर, इन सभी स्थानों पर हल्की से मध्यम वर्षा होने वाली है और केरल में कुछ स्थानों पर भारी वर्षा होने वाली है और कुछ स्थानों पर तूफानी तेज हवाएं भी चलने वाली है। अगर आप इस चैनल पर नए हो तो इस चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन की घंटी प्रेस करें ताकि हर नए वीडियो की अपडेट आप तक पहुंचे। वीडियो देखने के लिए आप सबका धन्यवाद। मिलते हैं नए मौसम के साथ, तब तक के लिए नमस्कार, बाय बाय।